तेरी हर हलचल मेरी धड़कन सी लगती है। तेरा हर खामोश रह जाना कोई बात कह जाता है। मैं तेरे लिए धीरे चलती हूँ, गहरी सांसें लेती हूँ, हर तेज आवाज से तुझे बचा कर जीती हूँ। अब तेरी पलकों का बोझ भी मैं अपने माथे पर रखती हूँ और तेरे सपनों की दुनिया रोज आंखें बंद कर देखती हूँ। मैं तुझे अभी देख नहीं सकती, लेकिन तेरा होना अब मेरी आंखों की सबसे बड़ी रोशनी बन गया है।